हे गाइस व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस साइड साहिल कपूर। बालों की हालत हो चुकी है ख़राब और आज है अपना पता नहीं कौन सा दिन, अब दिन भूल चुका हूँ मैं। और अभी मैं जा रहा हूँ जैसलमेर में अपनी बाइक की सर्विस करवाने। देखता हूँ सर्विस हो जाए तो बेटर है, बिकॉज बाइक की अभी सर्विस की ज़रूरत आ गई। 3000 से ऊपर किलोमीटर चल गई है। बालों को भी अवॉइड करना यार, बहुत अजीब हालत। ठीक है, सो अभी हम हैं जैसलमेर में एंड अभी हम जा रहे हैं अपनी बाइक की सर्विस करवाने। सो ये कुछ जगह ऐसी सी है, यहाँ पे सारे घर लगभग पत्थर से बने हुए हैं, ना कि ईंटों से। द व्यू, और कुछ ऐसा व्यू है यहाँ का। रास्ते में रुका था, सो एक बार खाना देखें इनका आज का, पता नहीं क्या है भी। इसे क्या कहते हैं, क्या कहते हैं इसे? दाल पकवान। दाल पकवान फेमस है। अच्छा, अभी मैं आया था टीवीएस के शोरूम में, और टीवीएस का शोरूम यहाँ से खाली हो चुका है और पूरा बोर्ड सब उतरे हुए हैं। यहीं पे गूगल की लोकेशन दिखा रहे थे और इनका पुराना सर्विस सेंटर है। अब देखो भाई कहाँ जाना है, कह रहे हैं चेंज हो गया, उसकी लोकेशन देखते हैं फिर चलते हैं। सो अभी इनका नया शोरूम बना है, वो अभी प्रॉपर वर्किंग नहीं है, तो सर्विस सेंटर बंद है। इट टेक्स 1 or 2 days फॉर वर्किंग। अब हमारे पास यहाँ से निकलने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा है, और अभी तक हमारी बाइक चल गई 3136। चलो कल 500 किलोमीटर तक और खींचते हैं। गाइस सो अभी इसके ऊपर ही डाले थे। गाइस सो अभी मैं आया था, एक बीच में जगह दिखी थी मुझे दाल बड़े की, तो काफ़ी फेमस है, तो लिखा हुआ था कि बेस्ट, तो मैं आया। लेट्स सी हैव अ ट्राई। तो चटनी, ये कौन कौन सी चटनी है? ये तो कचरी होगी। कचरी? हाँ, ये धनिया पुदीना की। तो आगे अपना बनाना शेक, और उसके बाद बड़ा सेक्सी लग रहा है। हमें एक हीरो मिला है, क्या नाम है? नीरज भाई है, तो अपने पापा के साथ काम कर रहा है। पापा है भाई ने बढ़िया सा जूस बना के पिलाया, इसमें ग्लूकन डालते हैं, बहुत ही प्यारा है। चल भाई ऑल द बेस्ट। भैया कितना टाइम हो गया आपको यहाँ पे? 21 साल। 21 साल से आप यहीं पे ही हैं? तो इन्होंने मेरे को बोला कि बड़े एक बार खाने आओगे, बार बार आओगे। मैंने कहा एक ही बार आना है। खाना खाने आया था और ये हिसाब है सारा।